वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। आज की वीडियो में बात करेंगे कि माइक्रोवेव ओवन जो होता है वो किसी भी कंपनी का हो, अगर माइक्रोवेव ओवन चल रहा है लेकिन गर्म नहीं कर रहा तो इसमें दो ही फॉल्ट हो सकते हैं। बेसिकली जो मेन फॉल्ट होता है इस मेगाट्रॉन होता है जिसको आप हीट गन बोलते हैं, और दूसरी चीज़ होती है नीचे हाई वोल्टेज कैपेसिटर और साथ में डायोड होता है। ये दोनों चीज़ें ख़राब हो जाती है तब भी माइक्रोवेव ओवन ऑपरेट होता है लेकिन गर्म नहीं करता। अगर ये मेगाट्रॉन यानी कि गन भी ख़राब हो जाती है तो ये इसकी वजह से भी माइक्रोवेव ओवन गर्म नहीं करता। और भी बहुत से फॉल्ट हो सकते हैं। इसका हाई वोल्टेज मेन ट्रांसफार्मर ये भी ख़राब हो सकता है। बहुत से फॉल्ट हो सकते हैं इस माइक्रोवेव ओवन में।